बारिश तेज हो रही थी। सड़क किनारे एक कुत्ता भीगा हुआ कांप रहा था। लोग छाते लेकर उसके पास से निकलते गए, कोई रुका नहीं। तभी एक छोटी बच्ची अपने घर के दरवाजे पर रुकी। उसने कुत्ते को देखा और अंदर से एक पुरानी चादर ले आई। कुत्ता पहली बार उस दिन सुकून से सोया। बारिश थम गई। कभी कभी थोड़ी सी दया किसी की पूरी रात बचा लेती है। अगर कहानी ने दिल छुआ हो तो चुपचाप सब्सक्राइब कर जाना।